औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाड़ी के पीछे इस पुलिस ऑफिसर के काम देखकर आप यकीनन हैरान होंगे। ये पंजाब पुलिस का एक जवान है जिसकी वीडियो हम आज आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। तो प्यारे साथियों, ये वैन एक जगह लाकर खड़ा करता है और यहाँ से इसमें से निकल कर आगे पीछे का एक चक्कर लगाता है, ऊपर किसी चीज़ को देखता है, वापस अपनी वैन की बैक साइड से जाकर इस दीवार पर चढ़ने की कोशिश करता है। अभी आपको नताइज नज़र आ जाएंगे कि असल में ये कर क्या रहा है। इस दीवार पर इसलिए चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं कि सामने एक कौवा फंसा हुआ है जो ज़िंदगी और मौत की कशमकश में था। ये अपनी गाड़ी पर चढ़ने के बाद इस दीवार का सहारा भी लेते हैं और गाड़ी का भी। इसके बाद इस परिंदे की इस मुसीबत से जान छुड़ाने की कोशिश में लग जाते हैं। ये अच्छे अंदाज में इसको इस जाल से निकालने की कोशिश में लग जाते हैं। इसे अकाब भी कहा जा सकता है या कोई और परिंदा भी हो सकता है, लेकिन हमारे इस शेर ने नेकी का काम किया, हमने सोचा आपके साथ शेयर कर दें। तो आपसे गुजारिश है इसे आगे लास्ट में शेयर करें। हमारे चैनल वायरल पाक टीवी को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। इसी नाम से हमारा फेसबुक पेज भी है, उसे भी फॉलो कर लें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।